दोस्तों नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। और मैं हूं आपके साथ शादाब। कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, अपने घर में स्वस्थ होंगे। दोस्तों मैं आज आपके सामने रिव्यू करने वाला हूं हमराज़ कफ़ सिरप। हमराज़ कफ़ सिरप जो कि एक खांसी नज़ले ज़ुकाम में बहुत ही फ़ायदेमंद है। हमराज़ दवा खाने का ये सिरप है। ये बहुत ही अच्छा सिरप है। हमने भी इसे पर्सनल इस्तेमाल किया है, इसलिए हम बता रहे हैं। बहुत अच्छा ये सिरप है। अगर आपको नज़ला ज़ुकाम खांसी मुसलसल रहती है तो आप इसे एक बार ज़रूर इस्तेमाल करें। हमराज़ कफ़ सिरप। चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।